मुझे लगता है एप्पल की कंप्यूटर थोड़ा एक्सपेंसिव है, लेकिन उससे भी ज़्यादा एक्सपेंसिव उसकी एक्सेसरीज है। हाँ दोस्तों, एप्पल कंप्यूटर की और एक्सपेंसिव एक्सेसरीज बेल्किन यूएसबी मल्टीमीडिया की करेंगे बात। मैं हुसैन, आप देख रहे हैं द टेक हिंदी में। इस वीडियो में सबसे पहले जानेंगे बेल्किन के बारे में, करेंगे प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग, बात करेंगे प्राइस के बारे में, देखेंगे क्या है दावा कंपनी का इस प्रोडक्ट को लेके। सेकेंड लास्ट में जानेंगे क्या है इस प्रोडक्ट का प्रोस एंड कॉन। अंत में ये प्रोडक्ट लेना चाहिए या नहीं। वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। बेल्किन के बारे में बताइए तो कैलिफोर्निया यूएस बेस्ड कंपनी है। ये लोग 1983 से कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर काम कर रहे हैं। बेल्किन एक एप्पल का रिकमेंडेड ब्रांड है, यहाँ तक कि बेल्किन की प्रोडक्ट आपका एप्पल स्टोर में भी मिल जाता है। तो जाहिर है बेल्किन की प्राइस थोड़ा हायर साइड में ही होगा। बहुत हो गया बेल्किन की बात, अब करते हैं प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग। चलिए शुरू करते हैं। ये है बेल्किन यूएसबी मल्टीमीडिया हब, इसको करते हैं फटाफट से अनबॉक्सिंग। पैकिंग के बारे में बताए तो कुछ खास नहीं है, डिसेंसी पैकिंग है। ऊपर ब्रांडिंग है, पीछे कुछ स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है। इसको खोलते हैं जल्दी से। इसको खोलते ही सबसे पहले तो है कुछ डॉक्यूमेंटेशन, वारंटी कार्ड वगैरह, इसको रखते हैं साइड में। और ये है यूएसबी हब। सबसे ऊपर बेल्किन के है ब्रांडिंग, ठीक उसके पीछे है डिजाइन इन कैलिफोर्निया, असेंबल इन चाइना। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बताया तो ये एल्युमिनियम मेटल से बना हुआ है। इसका कलर जो है स्पेस ग्रे है, ऑलमोस्ट लैपटॉप के जैसी ही है। आगे बढ़ते हैं इसकी पोर्ट के बारे में जानने के लिए। इसमें सबसे पहला जो पोर्ट है गीगाबाइट ईथरनेट पोर्ट है, जिसके थ्रू आप हाई स्पीड इंटरनेट यूज कर सकते हैं। ठीक उसके साइड में ही है पीडी पोर्ट। जिसे मालूम नहीं उसके लिए मैं बता देता हूं, जो पीडी पोर्ट होता है पावर डिलीवरी पोर्ट, जिसके थ्रू आप टू 60 वाट तक अपनी लैपटॉप को चार्ज कर सकते हैं। इसी की साइड में है एचडी कार्ड बड़ा वाला। इससे आप माइक्रो एचडी कार्ड भी यूज कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको चाहिए एक ऐसी एडाप्टर। ठीक उसी की साइड में है दो USB A 3.0 पोर्ट, जिसके थ्रू आप अप टू 5 GB तक डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं। बात कर लेते हैं लास्ट पोर्ट की। ये है HDMI पोर्ट, जिसके थ्रू आप अप टू 4K 30 FPS तक आउटपुट ले सकते हैं। बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो इसके MRP जो है 9,999 रुपीज। मुझे अमेजोन में मिला है 6,999 रुपीज में। लेटेस्ट प्राइस जानने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो कीजिए। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं दावे की। क्या है दावा कंपनी का इस प्रोडक्ट को लेके। तो पहले दावे की तरफ बढ़ते हैं। पहला दावा है इसकी पीडी पोर्ट के थ्रू आप 60 वाट तक अपनी लैपटॉप को चार्ज कर सकते हैं, जो मेरे हिसाब से ऑलमोस्ट सही है। कुछ सेकंड का ही फर्क होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे दावे की तरफ। इसकी USB पोर्ट से आप अप टू 5 GB स्पीड तक डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि आपकी पेन ड्राइव या SD कार्ड की रीड एंड राइट स्पीड भी 5 GB तक होना चाहिए। मेरे पास तो ऐसा कोई पेन ड्राइव या SD कार्ड नहीं है, आपके पास है तो लिखिए कमेंट में। आगे बढ़ते हैं तीसरे दावे की तरफ। तो कंपनी का तीसरा दावा है कि इसकी HDMI पोर्ट से आप अप टू 4K 30 FPS तक आउटपुट ले सकते हैं। इसमें भी ध्यान देने वाली बात यह है कि आपके मॉनिटर 4K 30 FPS सपोर्ट करता है कि नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं प्रोस एंड कॉन के बारे में। सबसे पहले प्रोस से। सबसे पहले तो ये प्रोडक्ट 2 साल की वारंटी के साथ आती है। दूसरी की बात करें तो ये लैपटॉप के एक ही पोर्ट को यूज में लेता है। तीसरी बात यह है कि ये प्लग एंड प्ले है, इसको यूज करने के लिए किसी भी सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है। चौथी बात यह है कि एल्युमिनियम मेटल से बना हुआ है और इसका जो कलर है स्पेस ग्रे, ये लैपटॉप के कलर से ऑलमोस्ट मैच करता है। आगे बात कर लेते हैं इसकी कॉन के बारे में। इसका पहला कॉन ये है कि इसमें अलग से कोई माइक्रो SD कार्ड नहीं दिया गया। दूसरी कॉन के बारे में बात करें तो इसकी किसी भी पोर्ट को यूज करने से पहले इसको हाथ से पकड़ना पड़ता है। आगे बढ़ते हैं तीसरी कॉन की तरफ। तो मेरे हिसाब से इसका प्राइस थोड़ा हायर साइड में ही है। अंतिम कॉन के बारे में बात करें तो दोस्तों इसकी HDMI पोर्ट से 4K 30 FPS तक की आउटपुट निकलता है।
मुझे लगता है इसमें 4K 60 FPS तक होना चाहिए था। अब कंक्लूजन में ये बात कर लेते हैं, इस प्रोडक्ट को लेना चाहिए या नहीं। अगर आपके पास इंटरनेट है लेकिन वाईफाई नहीं है, या तो आप गीगाबाइट पोर्ट के थ्रू हाई स्पीड इंटरनेट यूज करना चाहती है, तो ये प्रोडक्ट जरूर आपको लेना चाहिए। अगर आप HD कार्ड यूज करते हैं या माइक्रो SD कार्ड यूज करते हैं तो आपको ये प्रोडक्ट डेफिनेटली लेना चाहिए। अगर बड़े स्क्रीन के साथ आप काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं तब भी ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपको गीगाबाइट पोर्ट, HD कार्ड या बड़े स्क्रीन में काम नहीं करना है तो आपके लिए ये प्रोडक्ट बिल्कुल सही नहीं है। USB-C to USB OTG ही आपके लिए सही होगा। इसी के साथ वीडियो को करते हैं यहीं पे अंत। नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल एंड हिट द बेल आइकन।